वेलकम फ्रेंड्स, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल रियल रिव्यूज़ चैनल में आप सबका स्वागत है। बैद्यनाथ गुड केयर फार्मा का गिलोय तुलसी जूस। आप देख सकते हैं इसमें गिलोय के पत्ते और तुलसी इन दोनों का कॉम्बिनेशन करके ये जूस बनाया गया है। तो ये रोग प्रतिरोध क्षमता बढ़ाए, यानी कि इम्यूनिटी पावर ये बढ़ाता है। वायरस से संबंधित बीमारियों में लाभदायक है। 1 लीटर की बोतल है और ये वेजिटेरियन का सिंबल लगा हुआ है। तो देखिए ये बड़ी सी बोतल, ये बड़ा सा बॉक्स है बैद्यनाथ गुड केयर गिलोय तुलसी जूस। देखिए दोस्तों, ये बड़े से बॉक्स में अच्छी तरह से ये पैकिंग किया है। 100% प्योर है गुड केयर फार्मा का गिलोय तुलसी जूस। और यहाँ पर लिखा हुआ है क्वालिटी अप्रूव्ड बाय बैद्यनाथ गुड केयर गिलोय तुलसी जूस, इंडियन टिनोस्पोरा एंड बेसिल, perfect combination for virus related problems. An Ayurvedic medicine, 100% organic, no added sugar, no artificial flavors, no added colors, 100% safe and natural, free from seeds, impurities and oil. आइए कुछ इसके बेनिफिट्स देखते हैं। बूस्ट्स इम्यूनिटी, इफेक्टिव फॉर कफ एंड कोल्ड, helps combat viral infection and signs of recurrent flu, effective for weight loss, helps fight respiratory problems with anti-inflammatory benefits, helps reduce high uric acid levels, acts as a detoxifying, cleansing and purifying agent, antioxidant, useful as an anti-aging formula, helps in jaundice and anemia, powerful natural ब्लड प्यूरिफायर का भी ये काम करता है। बेनिफिशियल इन द ट्रीटमेंट ऑफ स्किन एंड हेयर प्रॉब्लम्स, हेल्प्स रिड्यूस स्ट्रेस एंड एंग्जाइटी, बेनिफिशियल इन इम्प्रूविंग डाइजेशन एंड ट्रीटिंग बॉवेल रिलेटेड इश्यूज, अबंडेंट इन पाइथोन्यूट्रिएंट्स एंड विटामिन सी। तो इसके गुणधर्म हैं: प्रतिरोध क्षमता बढ़ाए, खांसी और सर्दी में प्रभावी, वजन कम करने में सहायक, श्वास से जुड़ी समस्याओं की चिकित्सा में सहायक, यूरिक एसिड कम करने में सहायक, शक्तिशाली प्राकृतिक रक्त शुद्धिकारक। तो आइए देखते हैं इसका कॉम्बिनेशन कैसा। इंग्रेडिएंट्स है: गिलोय जूस 80% और तुलसी जूस 19.7% और परमिटेड क्लास 2 प्रिजर्वेटिव्स 0.3%। तो डायरेक्शंस ऑफ यूज़ कैसे लेना है इसे, तो मिक्स 30 ml ऑफ ऑर्गेनिक गुड केयर गिलोय तुलसी जूस इन अ ग्लास ऑफ वाटर, ऐड हनी, सॉल्ट और एंड शुगर एज पर टेस्ट, कंज्यूम डेली ऑन एन एम्प्टी स्टमक इन द मॉर्निंग। अगर इसे आपको 30 ml एक ग्लास में लेना है, पानी लेना है और उसे कंज्यूम करना है। दोस्तों ये मैंने अमेज़ॉन से ख़रीदा है, डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक दिया है, वहाँ से आप इसे परचेस कर सकते हैं। तो आइए और कुछ जानकारी लेते हैं इसके बारे में। लाइफस्टाइल सॉल्यूशन फ्रॉम गुड केयर तुलसी जूस गुड केयर गिलोय तुलसी जूस इज़ 100% प्योर, नेचुरल एंड फ्री फ्रॉम एनी सिंथेटिक फ्लेवर एंड कलर. It contains many vitamins and minerals that your body needs for good nutrition. तो इसमें कोई भी प्रकार का कलर, सिंथेटिक कलर या फ्लेवर नहीं डाला है। इसमें विटामिन्स और मिनरल से ये भरपूर है। आपकी जो शरीर की रिक्वायरमेंट है वो आपको पूरी कर देगा। ये देखिए, ये प्योर आयुर्वेदा है, जीएमपी सर्टिफाइड है, 100% नेचुरल है, प्रीमियम क्वालिटी है, प्योर हर्ब्स है इसमें और लैब टेस्टेड फॉर प्योरिटी एंड सेफ्टी। तो ये यहाँ पर न्यूट्रिशन फैक्ट्स दिए हैं इसके, और कुछ लिखा है यहाँ पर इम्पोर्टेंट कंज्यूमर नोटिस, दिस प्रोडक्ट इज़ नेचुरल प्रोडक्ट, देयरफॉर द कलर में alter slightly due to seasonal variations without affecting its purity, efficacy and quality. तो देखिए ये गुड केयर फार्मा का है, बैद्यनाथ भवन एड्रेस दिया हुआ है और 1 लीटर की ये बॉटल है। देखिए दोस्तों, ये 270 रुपीज़ में आपको ये इम्यूनिटी बूस्टर
टॉनिक है, ये लिक्विड है और रोग प्रतिकार शक्ति बढ़ाता है ये, और सभी वायरसेस से वगैरह आपको ये बचाव करता है। तो 270 रुपये में 1 लीटर बॉटल है और ये लेटेस्ट मैन्युफैक्चरिंग का स्टॉक दिया हो गया है और एक्सपायर डेट भी काफ़ी लंबी है इसकी। तो दोस्तों मैंने इसे अमेज़ॉन से ख़रीदा है, डिस्क्रिप्शन में जो लिंक दिया है वहाँ से आप इसे ख़रीद सकते हैं। आइए इसे अनबॉक्स करके देखते हैं। तो देखिए यहाँ पर दिया है कि गुड केयर फार्मा का आंवला जूस, एलोवेरा जूस, त्रिफला जूस, करेला जामुन जूस, व्हीट ग्रास जूस, ये सभी इनके प्रोडक्ट्स अवेलेबल है। तो डिस्क्रिप्शन में मैंने इन सभी प्रोडक्ट्स के भी लिंक दिए गए हैं। अगर आपको इनमें से कोई जूस अगर ख़रीदना हो तो आप ये ख़रीद सकते हैं। गुड केयर का वेबसाइट दिया गया है यहाँ पर। तो देखिए ये एक बड़ी सी बॉटल है, इसमें प्लास्टिक बॉटल है और ग्रीन कलर का जूस है। गिलोय के पत्ते और तुलसी के पत्ते हैं, तो जाहिर है कि ये ग्रीन कलर का जूस है। और देखिए ये मेजरिंग कैप दिया गया है, आपको मात्रा इसमें से आपको सही मात्रा लेके आपको ये टॉनिक लेना है। तो बॉटल पे वही सब इन्फॉर्मेशन दिया गया है जो अभी मैंने बॉक्स में पढ़ के दिखाया था आपको। गिलोय तुलसी जूस गुड केयर बैद्यनाथ का। दोस्तों जैसे कि आप देख सकते हैं कि ये जो लिक्विड है, ये जूस है, ये ग्रीन कलर का है, हरा रंग का है। तो ये जाहिर है कि ये काफ़ी कड़वा है, लेकिन ये काफ़ी लाभदायक भी है। तो दोस्तों आप इसे ज़रूर ख़रीदिए और ये लेना आप जल्द से जल्द शुरू कीजिए। बैद्यनाथ गुड केयर गिलोय तुलसी जूस। तो देखिए दोस्तों ये जूस मैंने मेजरिंग कैप में भी निकाला है और कुछ इस तरह से दिखता है ये। गन्ने का जो जूस होता है उस रंग का है ये। और ये एक फुल कैप आपको ग्लास में पानी लेकर उसमें मिलाकर ये पीना है। तो दोस्तों आप सभी को पता है कि ये गिलोय का महत्व काफ़ी बढ़ गया है इन दिनों और हर कोई इसे लेने की सलाह दे रहा है ताकि आपकी रोग प्रतिकार शक्ति बढ़ जाए। तो दोस्तों जैसे मैंने आपको बताया था कि इसका MRP 270 रुपीज़ है, 270 रुपये है, लेकिन अमेज़ॉन पे एक 5% का कूपन दिया है इन्होंने। तो अगर आप वो लेते हैं 5% का कूपन तो आपको ये 256 रुपये यानी कि 256 रुपीज़ में आप इसे ख़रीद सकते हैं। तो दोस्तों रियल रिव्यूज़ चैनल की तरफ से आप सबको धन्यवाद। चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए और डिस्क्रिप्शन में जो लिंक दिया गया है वहाँ से ये आप बैद्यनाथ का गिलोय तुलसी जूस खरीद सकते हैं।